Hello students, in the previous video you have studied some definitions related to the branch of genetics. Now we will continue today, we will continue it. First definition you have studied, that is genes and alleles. Genes, functional unit of inheritance. Alleles, alleles means the two or more alternative forms of the genes are called as alleles. For example, capital T and small t are alleles because they are controlling one character of the body. Now we will see phenotype. Phenotype means external appearance of an individual for any trait is called as phenotype. External appearance, for example, height is a character. And height has two phenotypes, that is external appearance in pea plant, height, tall height and dwarf height. So tall and dwarf are called as phenotypes of height. Another example is color of the flower. Color of the flower has two phenotypes, that is purple and white. Means external appearance of an individual for any trait is called as phenotype. For example, height has two phenotypes, tall and dwarf, and color of the flower has two phenotypes, that is purple and white. So phenotype means external appearance of individual for any trait is called as phenotype. Now we will see the genotype. Genotype, genetic makeup of an individual for any trait is called as genotype. Genetic makeup of an individual for any trait is called as genotype. Genetic makeup, genotype of tall height is capital T and small t. Genotype of tall height, capital T or capital T and small t. Genetic makeup of an individual for any trait. For example, height is a trait. There are two height, that is tall and dwarf. For tall height, capital T आप लोगों को सबको मालूम है कि हर कैरेक्टर के लिए दो जीन्स होते हैं. ईच एंड एवरी कैरेक्टर इज रिप्रेजेंटेड और ट्रांसमिटेड फ्रॉम वन जनरेशन टू अनदर बाय मीन्स ऑफ ए पेयर ऑफ जीन्स. सो इन ए टॉल हाइटेड, इफ दैट इंडिविजुअल इज टॉल हाइटेड, देन जेनेटिक मेकअप ऑफ टॉल हाइट इज आइदर कैपिटल टी और कैपिटल टी एंड स्मॉल टी, बिकॉज टॉल हाइट इज ए डोमिनेंट कैरेक्टर एंड हेंस डोमिनेंट कैरेक्टर कैन बी अपियर्ड और एक्सप्रेस्ड बाय only one gene also, that is capital T is dominated over the small t, hence it is called as dominant character. So genotype of tall height is either capital T or capital T and small t. Genotype of dwarf height is always small t because dwarf height is a recessive character, hence it appear with two pure recessive genes, that is small t. So these are the two definitions. Definitions in terminology, definitions are arranged in a pair, genotype and phenotype. Phenotype means external appearance of for any trait is called as phenotype, and genotype, genetic makeup of an individual for any trait is called as genotype. Then next definition, homozygous and heterozygous. Homozygous, organism having similar alleles for a particular character is called as homozygous for that character. Alleles की डेफिनेशन आपने देखी है कि टू और मोर जीन्स रिप्रेजेंटिंग और कंट्रोलिंग वन कैरेक्टर ऑफ द बॉडी इज कॉल्ड एज आर कॉल्ड एज अलील्स. तो यहाँ पे होमोजाइगस कंडीशन किसको बोलेंगे, ऑर्गेनिज्म हैविंग सिमिलर अलील्स फॉर ए पर्टिकुलर कैरेक्टर. फॉर एग्जाम्पल, हाइट के लिए कैपिटल टी अगर होगा तो दैट इज कॉल्ड एज होमोजाइगस. दोनों जीन्स कैसे होने चाहिए, सेम कोई भी एक कैरेक्टर के लिए. तो ऑर्गेनिज्म हैविंग सिमिलर अलील्स फॉर ए पर्टिकुलर कैरेक्टर इज कॉल्ड एज होमोजाइगस फॉर दैट कैरेक्टर. फॉर एग्जाम्पल, टॉल हाइटेड प्लांट विथ जीनोटाइप कैपिटल टी इज होमोजाइगस फॉर टॉल हाइट, और डॉर्फ हाइटेड प्लांट हैविंग जीनोटाइप स्मॉल टी इज ऑल्सो कॉल्ड एज होमोजाइगस बिकॉज बोथ जीन्स प्रेजेंट फॉर दैट कैरेक्टर और अलील्स आर सिमिलर, आइदर बोथ डोमिनेंट और बोथ रेसेसिव. देन होमोजाइगस, ऑर्गेनिज्म हैविंग सिमिलर अलील्स फॉर ए पर्टिकुलर कैरेक्टर. हेट्रोजाइगस,
organism having two dissimilar alleles for a particular character is called as heterozygous. For example, tall heighted plant with genotype capital T and small t. यहाँ पे एक dominant, एक recessive है, दो अलग अलग genes है. इसका मतलब that individual is heterozygous for height, heterozygous for tall height. If that genotype is having capital T, then it is homozygous. दोनों genes similar है, either both dominant or both recessive. But here one dominant and one recessive, hence this individual is called as heterozygous for tall height. तो आप लोगों को ये concept समझ में आ गया होगा. Homozygous, कोई भी एक character को represent करने वाली जीन pair, if made either by both dominant genes or both recessive genes, means that individual is homozygous for that particular character. But if in any individual gene pair controlling one character, if made by one dominant and one recessive, two dissimilar genes, then that individual is called as heterozygous for that character. तो ये होमोजाइगस और हेट्रोजाइगस कंडीशन. फिर उसके बाद में है प्योर लाइन एंड हाइब्रिड. ये पेयर आती है जेनेटिक टर्मिनोलॉजी की. प्योर लाइन, एन इंडिविजुअल और ए ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल, पॉपुलेशन इसको बोलेंगे, विच इज होमोजाइगस और ट्रू ब्रीडिंग फॉर वन और मोर ट्रेड्स इज कॉल्ड एज प्योर लाइन. अगर कोई भी इंडिविजुअल या ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल में कोई भी एक या एक से ज़्यादा ट्रेड्स के लिए ट्रू ब्रीडिंग है, होमोजाइगस है, तो दैट वेराइटी इज कॉल्ड एज प्योर लाइन वेराइटी. यानी किसी भी वेराइटी में कैरेक्टर्स होमोजाइगस है तो दैट इज कॉल्ड एज प्योर लाइन वेराइटी. एन इंडिविजुअल और ए ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स दैट इज पॉपुलेशन विच इज होमोजाइगस और ट्रू ब्रीडिंग फॉर वन और मोर ट्रेड्स इज कॉल्ड एज प्योर लाइन. देन हाइब्रिड, हाइब्रिड किसको बोलेंगे, हेट्रोजाइगस. होमोजाइगस है तो प्योर लाइन, हेट्रोजाइगस है तो हाइब्रिड. हेट्रोजाइगस इंडिविजुअल प्रोड्यूस्ड फ्रॉम एनी क्रॉस इज कॉल्ड एज हाइब्रिड. फॉर एग्जाम्पल कैपिटल टी स्मॉल टी, ये कौन सा हो गया, इसमें दो अलग अलग है, हेट्रोजाइगस कंडीशन है तो दैट इज कॉल्ड एज हाइब्रिड. सो ये पेयर हो गई प्योर लाइन एंड हाइब्रिड. उसके पहले होमोजाइगस हेट्रोजाइगस, उसके पहले फिनोटाइप एंड जीनोटाइप. अब इसके बाद में मेंडल के एक्सपेरिमेंट में जो टर्मिनोलॉजी यूज़ की जाती है तो वो आप लोगों को मालूम होनी चाहिए. तो सबसे पहले अपन बोलते ना कि टॉल हाइटेड प्लांट इज क्रॉस्ड विद डॉर्फ हाइटेड प्लांट. तो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ क्रॉस, ब्रीडिंग और रिप्रोडक्शन ऑफ टू प्लांट्स इज कॉल्ड एज क्रॉस. एंड नेक्स्ट इज द फिलियल. What is the meaning of filial? Filial means next generation. कोई भी cross से तैयार हुआ जो next generation है that is called as filial generation. और इसमें F1, F2, F3 filial generations में आते. F for filial, 1. तो number indicates which generation we are talking about. तो ये जो number है ये क्या indicate करता है, which generation we are talking about. Filial means next generation. अब F1 generation का मतलब होता है first generation of any cross, F2 generation second generation of any cross, F3 generation third generation of any cross. Cross means breeding or reproduction of two plants. Filial का meaning है next generation. F1 generation first generation, F2 generation second generation, F3 generation third generation. Number here 1, 2 or 3 number indicates which generation we are talking about. Then next is selfing. तो ये selfing भी term आती है कि individuals of so and so generations by selfing produce next generation. तो अब ये selfing का क्या मतलब होता है, selfing means cross between organisms of same generation. एक ही generation के organism का cross. For example F1 generation है, F2 generation है, तो F1 generation के individuals का एक दूसरे के साथ cross, that is called as selfing. Cross between organisms of same generation is called as selfing. So this is about the selfing. Then we will see the Punnett square. अब जब आप क्रॉस पढ़ोगे तो उसमें ये टर्म्स आती है, क्रॉस, फिलियल जनरेशन, F1 जनरेशन, F2 जनरेशन, F3 जनरेशन, सेल्फिंग. तो सेल्फिंग अभी समझ में आ गया होगा, क्रॉस बिटवीन ऑर्गेनिजम्स ऑफ सेम जनरेशन इज कॉल्ड एज सेल्फिंग. अब इसके बाद में आता है पनेट स्क्वायर. अब ये पनेट स्क्वायर क्या होता है, द मेथड ऑफ रिप्रेजेंटिंग रिप्रेजेंटेशन ऑफ ऑल पॉसिबल रिजल्ट्स ऑफ डिफरेंट क्रॉसेस यूजिंग चेक्स और स्क्वायर इज कॉल्ड एज पनेट स्क्वायर. इट इज नेम्ड आफ्टर द डिस्कवरर, दैट इज
Punnett, Reginald Punnett, who devised this approach. It helps in the calculation of genotypic and phenotypic ratio of different generations such as F2, F3, etc. In this method, all the gametes of male and female parents are shown right angle to each other. It helps in the calculation of genotypic and phenotypic ratios of different generations such as F2 and F3. तो ये हो गया Punnett square. Punnett square यानी क्या है? It is a device which is constructed by Punnett for the calculation of genotypic and phenotypic ratio of different generations such as F2, F3, etc. तो ये हो गया Punnett square. It is named after the scientist who devised the approach, that is Punnett. It helps in the calculation of genotypic and phenotypic ratio of different generations such as F2, F3, etc. अब इसके बाद में नेक्स्ट टर्मिनोलॉजी देखते हैं और ये नेक्स्ट टर्मिनोलॉजी है मोनोहाइब्रिड क्रॉस एंड डायहाइब्रिड क्रॉस. अब इनहेरिटेंस को चेक करने के लिए मेंडल ने कुछ क्रॉसेस किए. अब ये क्रॉसेस के बेसिस पर से उन्होंने बोला है मोनोहाइब्रिड क्रॉस, डायहाइब्रिड क्रॉस, ट्राइहाइब्रिड क्रॉस टू डिटेक्ट द इनहेरिटेंस ऑफ कैरेक्टर्स. द मोनोहाइब्रिड क्रॉस का मीनिंग है द क्रॉस बिटवीन टू प्योर पेरेंट्स डिफरिंग ओनली इन वन पेयर ऑफ कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर, और ए क्रॉस विच इज मेड टू इन्वेस्टिगेट वन कैरेक्टर फॉर इनहेरिटेंस एट ए टाइम इज ऑल्सो कॉल्ड एज मोनोहाइब्रिड क्रॉस. अगर एक कैरेक्टर के इनहेरिटेंस के लिए किया गया क्रॉस है तो दैट इज कॉल्ड एज मोनोहाइब्रिड क्रॉस. और क्रॉस ऑफ ए पेरेंट डिफरिंग इन ओनली इन वन पेयर ऑफ कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर इज कॉल्ड एज मोनोहाइब्रिड क्रॉस. इसी तरह से अगर दो कैरेक्टर का इन्वेस्टिगेशन करना है तो उसके लिए किया गया क्रॉस दैट इज कॉल्ड एज डायहाइब्रिड क्रॉस. द क्रॉस बिटवीन टू प्योर पेरेंट्स डिफरिंग इन टू पेयर ऑफ कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर्स इज कॉल्ड एज डायहाइब्रिड क्रॉस. और ए क्रॉस ऑफ ए पेरेंट टू डिटेक्ट द इनहेरिटेंस ऑफ टू पेयर ऑफ कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर्स इज ऑल्सो कॉल्ड एज डायहाइब्रिड क्रॉस. अब इसके बाद में जो दो टर्म्स आती है वो मोनोहाइब्रिड रेशो एंड डायहाइब्रिड रेशो. अब मोनोहाइब्रिड रेशो का मतलब होता है फिनोटिपिक रेशो ऑब्टेंड इन द F2 जनरेशन ऑफ मोनोहाइब्रिड क्रॉस. मोनोहाइब्रिड क्रॉस के F2 जनरेशन में आया हुआ रेशो किसके बेसिस पर से कैलकुलेट करेंगे? ऑन द बेसिस ऑफ एक्सटर्नल अपियरेंस. एंड फिनोटिपिक रेशो मीन मोनोहाइब्रिड फिनोटिपिक रेशो इज ऑलवेज 3:1, 3 डोमिनेंट 1 रिसेसिव. द फिनोटिपिक रेशो ऑब्टेंड इन द F2 जनरेशन ऑफ मोनोहाइब्रिड क्रॉस is called as monohybrid ratio. Then we will see the dihybrid ratio. Dihybrid ratio, the phenotypic ratio obtained in the F2 generation of dihybrid cross is called as dihybrid ratio. अब ये मोनोहाइब्रिड और डायहाइब्रिड. इसी तरह से फिनोटिपिक और जीनोटिपिक रेशो भी कैलकुलेट किए जाते हैं. फिनोटिपिक रेशो यानी एक्सटर्नल अपियरेंस. अभी जैसे मैंने बताया मोनोहाइब्रिड क्रॉस में फिनोटिपिक रेशो इज 3:1, 3 डोमिनेंट एंड 1 रिसेसिव. तो दैट रेशो इज कॉल्ड एज फिनोटिपिक रेशो बिकॉज इट इज ऑब्टेंड इन F2 जनरेशन ऑन द बेसिस ऑफ एक्सटर्नल अपियरेंस. और वही अगर जेनेटिक मेकअप देखा वेदर दैट इंडिविजुअल इज होमोजाइगस और हेट्रोजाइगस, तो उसका जेनेटिक मेकअप देखा तो दैट रेशो इज कॉल्ड एज जीनोटिपिक रेशो. द रेशो ऑफ इंडिविजुअल्स ऑब्टेंड इन F2 जनरेशन ऑन द बेसिस ऑफ देयर जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूशन इज कॉल्ड जीनोटिपिक रेशो. फॉर एग्जाम्पल मोनोहाइब्रिड जीनोटिपिक रेशो इज 1:2:2:1, 1 प्योर डोमिनेंट, 2 हाइब्रिड डोमिनेंट एंड 1 प्योर रिसेसिव. तो इस तरह से मोनोहाइब्रिड क्रॉस, डायहाइब्रिड क्रॉस, मोनोहाइब्रिड रेशो, डायहाइब्रिड रेशो, फिनोटिपिक रेशो और जीनोटिपिक रेशो, ये सब डेफिनेशंस आपने देखी है. अब नेक्स्ट डेफिनेशन है रेसिप्रोकल क्रॉस. अब ये टर्म आपको बहुत बार सुनाई देगी. मेंटल परफॉर्म रेसिप्रोकल क्रॉसेस टू डिटेक्ट द इनहेरिटेंस. अब रेसिप्रोकल क्रॉस क्या है? इट इज द क्रॉस विच इन्वॉल्व टू क्रॉसेस यूजिंग रिवर्स सेक्सेस ऑफ पेरेंट्स. फॉर एग्जाम्पल इफ इन द फर्स्ट क्रॉस female tall plant is crossed with male dwarf plant, then in the second cross male tall plant is crossed with female dwarf plant. यानी यहाँ क्या किया गया है, same character है मगर पहले tall plant को female plant करके consider किया था, dwarf plant को male. अब next जो cross है reciprocal cross, तो उसमें second cross जिसमें male tall plant को male किया, पहले इसमें
फीमेल था, अब इसको क्या किया है मेल, और डार्क प्लांट को फीमेल जो पहले इसमें मेल था। तो इस तरह से विथ रिवर्स सेक्सेस, तो ये रेसिप्रोकल क्रॉसेस बोलते हैं। इट इज द क्रॉस विच इन्वॉल्व्स टू क्रॉसेस यूजिंग रिवर्स सेक्सेस ऑफ पेरेंट्स, यानी पहले जो फीमेल था उसको नेक्स्ट क्रॉस में मेल किया, जो पहले क्रॉस में मेल था उसको नेक्स्ट क्रॉस में फीमेल किया। तो इसी तरह से ये रेसिप्रोकल क्रॉस। फिर होमोलोगस क्रोमोसोम्स, अब ये होमोलोगस क्रोमोसोम्स अलील्स के इसमें बोला जाता है कि अलील्स आर प्रेजेंट ऑन होमोलोगस क्रोमोसोम्स ऑफ सिमिलर लोकाय, एट सिमिलर लोकाय। तो होमोलोगस क्रोमोसोम किसको बोलते हैं, पेयर ऑफ मॉर्फोलॉजिकली सिमिलर क्रोमोसोम्स। मॉर्फोलॉजिकली सिमिलर क्रोमोसोम्स मीन्स क्रोमोसोम्स ऑफ वन स्पेसीज, जैसे हिबिस्कस है तो दोनों क्रोमोसोम किसके होने चाहिए, हिबिस्कस के ही होने चाहिए। वेयर वन क्रोमोसोम इज पैटर्नल एंड अनदर इज मैटर्नल, इट मीन्स वन क्रोमोसोम ऑफ मेल पेरेंट अनदर क्रोमोसोम ऑफ फीमेल पेरेंट, एंड ए पेयर ऑफ मैटर्नल एंड पैटर्नल क्रोमोसोम्स मॉर्फोलॉजिकली सिमिलर मैटर्नल एंड पैटर्नल क्रोमोसोम पेयर इज कॉल्ड एज होमोलोगस क्रोमोसोम। और होमोलोगस क्रोमोसोम के ऊपर हमेशा जो जीन्स होते हैं वो सिमिलर लोकाय पे होते हैं, यानी फर्स्ट लोकस पे अगर पोजिशन ऑफ द जीन ऑन क्रोमोसोम इज कॉल्ड एज लोकस, अगर हाइट का जीन फर्स्ट नंबर पे है पैटर्नल क्रोमोसोम पे तो मैटर्नल क्रोमोसोम पे भी वो वन पे ही रहेगा। इसका मतलब दोनों का जो पोजिशन है वो सेम है, लोकस सिंगुलर, लोकाय प्लूरल, लोकाय सिमिलर है। तो होमोलोगस क्रोमोसोम का कंसेप्ट समझ में आ गया, पेयर ऑफ मॉर्फोलॉजिकली सिमिलर क्रोमोसोम वेयर वन क्रोमोसोम इज पैटर्नल एंड अनदर इज मैटर्नल, एंड जनरली अलील्स आर प्रेजेंट ऑन सिमिलर लोकाय ऑफ होमोलोगस क्रोमोसोम। देन वी विल सी अबाउट दी प्रोजेनी, टोटल नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स प्रोड्यूस्ड फ्रॉम पेरेंट्स एट सक्सेसिव जनरेशन इज कॉल्ड एज प्रोजेनी। अगर कोई भी पेरेंट से, इंडिविजुअल से, इंडिविजुअल प्रोड्यूस्ड फ्रॉम पेरेंट्स एट सक्सेसिव जनरेशन इज कॉल्ड एज प्रोजेनी। एफ वन प्रोजेनी, एफ टू प्रोजेनी, एफ थ्री प्रोजेनी, यानी वो पेरेंटल क्रॉस के सक्सेसिव जनरेशन के लिए कौन सी टर्म यूज की जाती है जेनेटिक्स में, प्रोजेनी। इन ब्रीडिंग द क्रॉसिंग बिटवीन क्लोजली रिलेटेड ऑर्गेनिजम्स और बिटवीन मेंबर्स ऑफ सेम वेराइटी इज कॉल्ड एज इन ब्रीडिंग। जैसे एक वेराइटी है, फॉर एग्जाम्पल राइस की वेराइटी देखते हैं, चिन्नूर वेराइटी है, तो चिन्नूर के ही पोलन ग्रेन चिन्नूर के ही स्टिग्मा पे क्रॉस करते हैं, तो दैट प्रोसेस इज कॉल्ड एज इन ब्रीडिंग। द क्रॉसिंग बिटवीन क्लोजली रिलेटेड ऑर्गेनिजम्स और बिटवीन मेंबर्स ऑफ सेम वेराइटी इज कॉल्ड एज इन ब्रीडिंग। तो ये सब डेफिनेशंस, टर्मिनोलॉजीज हो गई जो जेनेटिक्स में यूज की जाती है। तो इसमें बहुत सारी डेफिनेशंस हमने देखी है, नियर अबाउट 21, 22, 23, 24 एंड 25। तो 25 डेफिनेशंस इसमें देखिए जेनेटिक टर्मिनोलॉजी में।